नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आर.के. वाई.फाई स्टडी में। फ्रेंड्स, आज मैं इलाहाबाद हाई कोर्ट से संबंधित जो नोटिस जारी हुई है, जो आपके लिए एक अपडेट आई है कि जो अभी एग्ज़ाम हुआ था आपका 2019 में रिव्यू ऑफिसर और कंप्यूटर ऑपरेटर का, इसमें फर्स्ट स्टेज में जितने लोग क्वालिफ़ाई किए हैं उनको अब सेकेंड स्टेज के लिए बुलाया गया है। सेकेंड स्टेज में क्या होगा कि आपको कंप्यूटर टाइपिंग प्लस डाटा एंट्री से संबंधित और जो बेसिक चीज़ें होंगी उनसे संबंधित आपका वहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा। इसी के संबंध में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। आप इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस फ़ॉन्ट पर टाइपिंग की जाएगी और पिछले जो भर्तियां हुई थी, जितनी भी पिछली भर्तियां हुई थी, उनमें कौन से फ़ॉन्ट पे टाइपिंग हुई थी, इसके विषय में भी मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे कैसे इसमें टाइपिंग होती है, बैक स्पेस का यूज होता है कि नहीं होता है, फॉर्मेटिंग क्या होती है टाइपिंग की, उन सभी बिंदुओं पे हम आज बात करने वाले हैं छोटे से वीडियो में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आप एडमिट कार्ड कहाँ से डाउनलोड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये है इलाहाबाद हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट। इसे आप नोट कर लीजिए और अपने जो भी गूगल यूज करते हैं, जो भी फ़ोन यूज करते हैं, उसमें से आप किसी भी ब्राउज़र पे आप सर्च कर सकते हैं इस वेबसाइट को। और इस वेबसाइट पे सर्च करने के बाद में आप सीधी सी बात यहाँ पे आएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और रिक्रूटमेंट पे आएंगे। ठीक है, जो रिक्रूटमेंट ऑप्शन होगा वहाँ पर आएंगे आप, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज निकलेगा। ये पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा ये नोटिस जो दिया गया है, ई एडमिट कार्ड स्टेज सेकंड एग्ज़ाम कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ रिव्यू ऑफिसर एंड कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट। ठीक है, ये डेट है जो 14/7/2020 से डाउनलोड होना स्टार्ट हुआ है और 29/7/2020 तक का रहेगा। आप इसे डाउनलोड करने के लिए जो आपका HTML है, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे मांगेगा जो भी पासवर्ड होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, उससे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। अब बात करते हैं टाइपिंग की। देखिए दोस्तों, टाइपिंग के लिए क्या है कि आप जब फर्स्ट स्टेज आपने क्वालिफाई कर लिया, ठीक है, फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई करने के बाद में आप सेकंड स्टेज पे आते हैं। इसमें कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट लिया जाता है। कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट में जो होता है तो आपका टाइपिंग भी आएगा। डाटाबेस के लिए आपको जो डाटा एंट्री होती है वो भी करवाई जाएगी। और आपका जो टाइपिंग होगा फ्रेंड्स, वो जो सेकंड स्टेज होता है वो 50 मार्क्स का आपका होगा। ठीक है, 50 मार्क्स का आपका सेकंड स्टेज का पेपर होगा। पेपर क्या, मान लो कंप्यूटर टेस्ट होगा। इस कंप्यूटर टेस्ट में आपको 500 वर्ड के लिए टाइपिंग दी जाएगी। 500 वर्ड के लिए आपको टाइपिंग दी जाएगी। टाइपिंग में आपको वहाँ पे कोई भी फ़ॉन्ट दिया जा सकता है, जैसे कि एरियल होता है, एरियल फ़ॉन्ट हो सकता है। और इसके अलावा कई और फ़ॉन्ट होते हैं, उनमें से आपको जिस भी फ़ॉन्ट पे आपको वहाँ पे बताया जाएगा, क्योंकि जो हाई कोर्ट होता है वो पहले से नहीं बताता कि हम कौन से फ़ॉन्ट पे टाइपिंग करवाएंगे। तो एरियल पे आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। एरियल पे प्रैक्टिस करने के लिए तो फ्रेंड्स, आपको इसी टाइप का एक पैराग्राफ दिया जाएगा। इसमें 500 वर्ड होंगे और इस 500 वर्डों को आपको 15 मिनट में ही टाइप करना होता है। इसमें आप बैक स्पेस भी यूज कर सकते हैं। लगभग क्लियर तो नहीं पता, लेकिन लगभग 250 बैक स्पेस आप लगभग इतना यूज कर सकते हैं, बैक स्पेस भी। ठीक है, जैसे कि आप ऐसे टाइपिंग करिए कि आपको बैक स्पेस की ज़रूरत ना पड़े। बैक स्पेस की ज़रूरत तब पड़ती है जब आप ज़्यादा गलतियां करते हैं। तो आप पहले से जब प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप ज़्यादा गलतियां भी नहीं करेंगे। मैं आपको टाइपिंग स्पीड और एक्यूरेसी से संबंधित एक वीडियो बना के दूँगा, उससे आप देखिएगा। उसमें आपका टाइपिंग जो है तो बहुत जल्दी और 5 मिनट में ही आप अच्छे से समझ जाएंगे कि टाइपिंग कैसे सही और एक्यूरेसी हेतु करते रहें हम। ठीक है, तो ये आपका टाइपिंग से संबंधित हो जाएगा। तो लगभग हर बार इसी तरीके का आपको एक पैराग्राफ देंगे, उसमें आप
टाइप करने के लिए आपको, जैसे कि हाई कोर्ट का कोई भी आदेश होता है, कोई भी आर्डर होता है, उस आर्डर को आप देखिए और उसी के अनुसार उसे टाइप करिए। आप कोई दूसरा पैराग्राफ ना लें। जैसे मैं आपको एक आर्डर दिखाता हूँ हाई कोर्ट का। देखिए दोस्तों, ये है हाई कोर्ट का एक आदेश। आपको इसी तरीके का एक आदेश दे दिया जाएगा। आपसे बोला जाएगा कि आप इसे टाइप करिए। इसमें लगभग 500 वर्ड होंगे और 15 मिनट का टाइम होगा। अगर आपको टाइपिंग आती है और फॉर्मेटिंग नहीं आती तो आपको टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो आप टाइपिंग के साथ भी सीख लें। फॉर्मेटिंग का मतलब कि जैसे पैराग्राफ कैसे लाएं, नंबरिंग कैसे लाएं, ये कॉलम जैसे 2 बने हैं, कॉलम कैसे लाएं, इस सारी तरीक़ों की फॉर्मेटिंग भी आपको सीखनी चाहिए, तभी आप इसे क्वालिफाई कर पाएंगे। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं इससे संबंधित आगे भी वीडियो बनाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।